पहले इस इंस्टाग्राम को फनी रील को देखते हैं, फिर इसके फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। नीनी नहीं आ रही है, मम्मा चाहिए। सर्दी खांसी हो तो हम मम्मा को बहुत मिस करते हैं, पर विक्स वेपोरब हमें मम्मा के पास होने का एहसास दिलाता है। विक्स दे सर्दी खांसी के 6 लक्षणों से राहत और चैन भरी नींद। कैसा है आप? सुला दिया। तो चलिए शुरू करते हैं। सुला दिया? ना ना ना, निपटा दिया। मुबारक हो, खांसी मर गई? ना ना ना, मुबारक हो, बेटा मर गया। शाबाश।